नमस्कार दोस्तों, के कंप्यूटर एंड सॉल्यूशन की तरफ से आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि आज एक वीडियोकॉन की टीवी आई है। वीडियोकॉन 24 इंच की। ये टीवी में साउंड की इशू आ रही है। पिक्चर तो आ रही है, पिक्चर सब कुछ आ रही है, सही है, पर साउंड नहीं है। तो आज इसे चेक किया जाएगा। शायद साउंड ड्राइवर, साउंड आईसी जो है वो कहीं मिसिंग है, या इसमें वोल्ट 12 वोल्ट आ रही है कि नहीं, पावर सप्लाई इसकी आ रही है कि नहीं। तो ये चेक करूँगा और रिपेयर करके फिर आपको एक वीडियो बना कर दिखाऊँगा। तब तक के लिए धन्यवाद।